सर्दी के मौसम में जायफल बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ये एंटीबैक्टीरियल होता है, एंटीबायोटिक होता है। इसलिए बच्चे की कई परेशानियों का एक इलाज होता है जायफल। कि अगर बच्चे को खांसी है या कफ है तो उस केस में जायफल को घिस लीजिए और थोड़ा सा गुनगुना पानी उसमें मिलाइए, उसे बच्चे के माथे पे लगा दीजिए। अगर बच्चे के सीने में बलगम है तो उस केस में जायफल के पेस्ट को देसी घी में मिलाकर हल्का सा गुनगुना करके बच्चे के सीने पे लगा दीजिए। इससे बच्चे को तुरंत सर्दी जुकाम खांसी में आराम मिलेगा।